वेलकम टू स्कूल लीडरशिप एकेडमी SCERT J&K. टुडे वी विल टॉक ऑन निपुण भारत मिशन एंड टुडे वी हैव विथ अस वन ऑफ द पेडागॉजिकल लीडर्स हु हैव लेड बाय हिज इनोवेटिव प्रैक्टिसेस एस्पेशली इन द टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम्स. वी विल टुडे नो द बेसिक्स ऑफ निपुण भारत मिशन and what are the key challenges in the context of J&K, followed by what are the possible solutions. We know globally education system is the set of institutions including our NCERT, SCERT, DIETS, BRC, CRC. Second, it includes actions like we have with us National Education Policy 2020. Third, we have, it's a set of processes which includes NISTA, nationwide teacher training program, and in that we have NISTA 3.0 which deals with FLN, foundation, literacy and numeracy. And more importantly, the policy talks about accessibility, the policy talks about equity, the policy talks about the quality of education, and we all are aware about the facts and figures. Especially we have a national achievement survey with us which tells us that we have a learning crisis. So we have with us the expert Shri Gulzar Saab, a divisional nodal officer for Nipun Bharat Mission, and he will talk about, first he will give the basic genesis of Nipun Bharat Mission, and more importantly I will start with the learning crisis. सर, वी वेलकम यू इन द स्टूडियो ऑफ स्कूल लीडरशिप एकेडमी. सर, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि निपुण भारत मिशन है क्या, इसका बैकग्राउंड, इसका कंसेप्ट, और ये हर जगह आज हम सुन रहे हैं, तो व्हाट इज दिस ऑल अबाउट? थैंक यू डॉक्टर फयाज साहब फॉर इनवाइटिंग मी इन योर दिस स्टूडियो, एंड आई रियली एम indebted to you that you have chosen one of the most important topics of the current times. As you put it, in the right perspective, that everybody is talking about Nipun Bharat Mission and what the mission is all about. Yes. From SCERT, State Council of Educational Research and Training, I think this is our moral duty to reach to every HOI, head of the institution, and tell them what is their role as pedagogical leaders in their schools. So I will be rolling out this, and prior to that, sir, I would love to tell you that NIPUN is actually an abbreviation, N-I-P-U-N. And if we decode it, it is National Initiative for Proficiency in Reading with Understanding. In other words, it focuses on foundational stage. अगर हम foundational stage की बात करें, तो foundation को मैं दो तरह से लेता हूँ. एक ये कि निपुण works on foundation, that means on FLN, yani foundational stage 1, yani at the age of 4, 5 and 6. No doubt we are starting it from plus 3. And the first 2 years, plus 4 and plus 5, that is ECCE part. Then we have Balvatika 1 year, and after Balvatika we have FLN year 1, FLN year 2 and FLN year 3. And when we take care of these are almost 6 years now of age, from plus 3 to 8 plus years, that means up to age 9, we are going to cater the needs of these learners. Or jab main ye baat karta hu to bahasati jo hamare HOIs hain, उनका रोल क्या बनता है, तीन चीजें मैं समझता हूं
निपुण के हवाले से जब मैंने ये कहा था कि फाउंडेशन को हम सिंबॉलिक अंदाज में लेते हैं, पहले मैं वो चीज़ को क्लियर करूं कि फाउंडेशन यही हो गया कि हम सबसे निचले स्तर पर जा रहे हैं और जो बच्चे स्कूल में सबसे पहले आ रहे हैं उनको आज हम पहली बार फोकस कर रहे हैं। ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का पहला प्रायोरिटी है। दूसरा फाउंडेशन ये कि वहाँ पर भी हम जो स्किल्स उनको दे रहे हैं वो भी फाउंडेशनल है, वो भी बेसिक स्किल्स है। तो हम बेसिक स्किल्स और बेसिक जो एज ग्रुप है उसके साथ डील कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमारे एच ओआईज के जो इम्पॉर्टेंट रोल्स हैं वो यही है कि सबसे पहले तीन इम्पॉर्टेंट गोल्स पे हमारे एच ओआईज को काम करना है। सर नंबर वन, इसमें मैं ऐड करना चाहता हूँ एक चीज़, जो बेसिक रिसर्च आई है इस स्टेज में, यू कैन ऐड ऑन टू दैट। हाँ श्योर, स्पेशली कि जो 3 to 7 और 3 to 8 ईयर्स जो पीरियड होता है उसमें दैट्स अ क्रिटिकल ईयर्स स्पेशली फॉर अ चाइल्ड इन टर्म्स ऑफ डेवलपमेंट ऑफ ब्रेन। सही बात आप कह रहे हैं सर। मैं अगर आगे इस चीज़ को ले जाऊँ कि हमारे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में हाईलाइटेड एक पैराग्राफ ही है जिसमें ये कहा गया, इवन निपुण गाइडलाइंस की एक अच्छी खासी हमारे पास एक गाइड बुक है और उसके भी पहले ही पेजेस पर एक 3-4 लाइंस का एक बाज़ाब्ता हाईलाइटेड पोर्शन आप देख सकते हो जिसमें ये कहा गया है कि 85% ऑफ ब्रेन डेवलपमेंट हैपन्स इन द एज ग्रुप +5, +3 to +8। सो ये बिल्कुल आपने सही बोला कि क्रिटिकल एज ग्रुप, ये एक फ्यूरियस और फास्ट चेंजिंग एनवायरनमेंट होता है जहाँ पे न्यूरॉन्स जो ब्रेन के होते हैं वो इमीडिएटली डेवलप होते हैं और बच्चों में इतना पावर होता है, कैपेबिलिटी होती है कि वो रिसेप्टिव बहुत ज़्यादा होते हैं, इनोवेटिव और क्रिएटिव होते हैं। आप जितना भी उनके साथ प्लेइंग मेथड में यहाँ इस स्टेज पर देंगे वो इसको अडॉप्ट करते हैं। ट्रूली सर, दैट्स व्हाई टॉक्स अबाउट द लिटरेसी एंड न्यूमेरेसी। सर मैंने लर्निंग क्राइसिस की बात की, एक बेसिक रिपोर्ट जो हमारे सामने आ रही है उसमें कि क्लास टेंथ में बच्चे ने 95% जो हमारा मैट्रिसेस हैं मार्क्स लाए हैं, मैथ में 100 लाए हैं, लेकिन जब उसको बेसिक हम डिस्काउंटिंग का क्वेश्चन दे रहे हैं, बेसिक इंटरेस्ट का क्वेश्चन दे रहे हैं तो ही इज अनेबल टू सॉल्व दैट। एब्सोल्युटली इवन सर एक और एग्जांपल ये है, ये तो है न्यूमरेसी के हवाले से, लिटरेसी के हवाले से एक और एग्जांपल ये है कि बच्चे को हम ORS पैकेट देते हैं उसमें जो पीछे डिस्क्रिप्शन लिखी होती है, जी जी, क्लास 9th से क्लास 12th के बच्चे में ओनली 43% ऑफ बच्चे ऐसे हैं जो इसको पढ़ पाते और समझ पाते हैं। जी जी सर, दिस इज लर्निंग क्राइसिस। इस हवाले से निपुण भारत में लर्निंग क्राइसिस को दूर करने के लिए कौन से स्ट्रेटजीज आप एडवाइस करेंगे हमारे स्कूल लीडर्स? दिस इज वंस अगेन आई थिंक अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दैट वी ऑल नीड टू रिफ्लेक्ट ऑन। जैसे कि आपने क्राइसिस की बात की थी तो मैं ये कहूँगा कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में इसके लिए यूज़ किया गया है वर्ड कि इट इज़ एक एमरजेंसी, लिटरी एमरजेंसी या क्राइसिस हम बोलें। जब ये चीज़ें क्यों हैं, दरअसल कहा गया कि जो 36 ईयर्स के बाद जो हमारी नई एजुकेशन पॉलिसी आई तो उसकी फाइंडिंग्स यही है कि अब तक जो बच्चे हमारे प्लस थ्री के बाद क्लास में आते हैं, क्लास 3rd तक आते आते जो अब तक का एटमॉस्फेयर है, जो माहौल है, उसमें वो बेसिक लिटरेसी और न्यूमेरेसी बिल्कुल अचीव नहीं कर पाते और बिल्कुल बहुत ज़्यादा खतरा रहता है कि वी विल लूज आउट दीज चिल्ड्रन, ये स्कूल छोड़ देते हैं अगर हम इनको। यहाँ पे बड़ी एक टेक्निकल और बड़ी खूबसूरत एक टर्म यूज़ की गई है कि हमें क्या करना पड़ेगा ताकि ये जो इमरजेंसी लिटरी क्राइसिस को, इफ़ वी वॉन्ट टू अरेस्ट दिस क्राइसिस, तो क्या करना पड़ेगा कि हमें इन बच्चों को पहले लर्न टू रीड कराना पड़ेगा। दे लर्न टू रीड यानी इनको डिकोडिंग आ जाए, इनको बेसिक मैथमेटिकल ऑपरेशंस आ जाए, उसके बाद अ टाइम विल कम दे विल रीड टू लर्न, यानी लर्न टू रीड से आगे चलेंगे, यानी ये रीड टू लर्न करेंगे तो दैट के बाद उसके बाद लर्न टू रीड से के बाद रीड टू लर्न। सो इन अदर वर्ड्स दैट मीन्स कि ये कॉम्प्रहेंड करेंगे, ये क्रिटिकल थिंकर्स बनेंगे, ये इनोवेटिव लर्नर्स बनेंगे, ये डिसीजन मेकर्स, वेल एंड इन्फॉर्म्ड डिसीजंस खुद ले सके, ये ऐसे बन सकते हैं अगर हम इस सिचुएशन के थ्रू जो निपुण प्लान आया है अगर हम उसको मन फॉलो करें। और इसके लिए हमें ऑलमोस्ट सर अक्रॉस जम्मू एंड कश्मीर कोई 40,000 टीचर्स हैं, वो जिम्मेदारी है अगले 2-3 साल में हमें उन तमाम टीचर्स को ट्रेन करना है। तो वो ट्रेन करने के लिए सबसे फिर एक बार
जो रोल बनता है HOIs का बनता है कि वो कैसे अपने टीचर्स की ट्रेनिंग कराएं, उसमें उनके लिए डाइट्स हैं या SERT हम जो स्टेट लेवल पे बॉडी है तो हम उनको हैंड होल्ड करेंगे, डाइट्स के थ्रू हैंड होल्ड कराएंगे और इसके लिए एक बाज़ाबता मैकेनिज्म इन प्लेस बन रहा है। सर एग्रीड सर, आप कह रहे हैं कि लर्निंग क्राइसिस को दूर करने के लिए जो निपुण भारत में पेडागोजिकल प्लान है, जी जी बिल्कुल, पेडागोजिकल प्रैक्टिस है, उसमें सर इनोवेटिव प्रैक्टिसेस के बारे में आप हमें बताइए, हमारे HOIs को बताइए, लाइक वी हैव एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग, वी हैव टॉय पेडागॉजी, वी हैव गेम पेडागॉजी। सर अब एज अ एक्सपर्ट हमारे HOIs को ये बताइए, स्पेशली हेड टीचर्स को बताइए कि कौन से पेडागॉजीज रिकमेंडेड है फॉर जो लर्निंग पॉवर्टी जिसको हम कहते हैं, लर्निंग क्राइसिस कहते हैं, जो स्टेज पे रहते हैं फिर बच्चा आगे जाके नहीं कोप अप कर पाता है, जी, तो कैसे कर पाएंगे पेडागॉजिकल प्रैक्टिसेस क्या जी क्या? जी जी बहुत ही, वंस अगेन आई रियली अप्रिशिएट द क्वेश्चन इज दैट यू आर रेजिंग एस्टीम सर। सो आई वुड लव टू टेल यू दैट देर इज अ कंप्लीट पैटर्न शिफ्ट व्हेन इट कम्स टू एड्रेसिंग दीज literacy crisis. We are moving away from content based teaching to competency based teaching. तो जब competency based teaching की बात आती है तो फिर जो classroom का internal या external environment वो outrightly change हो जाता है। हमें एक engaging pedagogy चाहिए जहाँ पर entire हमारे बच्चे टीचर्स के साथ engage हो जाए, यहाँ activities हो जाए, यहाँ play based जो पैडागॉजी है वो आ जाए, फन बेस्ड एक्टिविटी जो पैडागॉजी है वो आ जाए और एक्सपीरियंशियल लर्निंग आ जाए, यानी टीचर्स को क्या करना है, उन्हें लेसन प्लान्स या अपने जो 40 या 30 या 35 मिनट का जो क्लास है उसमें उनको क्या कर रहे हैं ये कोशिश करनी है कि कैसे टेक्स्ट बुक और क्लासरूम से बच्चों को आहिस्ता आहिस्ता बाहर लाएं और बाहर के एनवायरनमेंट के साथ कनेक्ट करें, तो ये ताकि उनकी एक होलिस्टिक डेवलपमेंट हो जाए। एग्रीड सर, दैट मींस आप रिकमेंड कर रहे हैं कि देयर नीड टू बी ए इनोवेटिव पेडागॉजी इन टर्म्स ऑफ आर्ट इंटीग्रेशन, इन टर्म्स ऑफ स्पोर्ट्स इंटीग्रेशन, इन टर्म्स ऑफ स्टोरी टेलिंग। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं, कथा शलभ के नाम से एक बड़ा इनिशिएटिव है, 100% ICT इंटीग्रेशन, ग्रुप वर्क एंड मोर इम्पोर्टेंटली सर, जब हम एक गोल को हमने डिस्कस किया, अब जो सर दूसरे जो दो, क्योंकि यू टॉक्ड अबाउट द कॉम्पिटेंसी बेस्ड अप्रोच, एकेडमिक कॉम्पिटेंसी जिक्र किया आपने, लेकिन उसके बाद मोस्ट इम्पोर्टेंट है सोशो इमोशनल कॉम्पिटेंसी। जी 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 सर, उस कॉम्पिटेंसी को पूरा करने के लिए या जो निपुण भारत के जो गोल्स हैं, जो इन लिंक विद द सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हैं, लाइक हेल्थ एंड हाइजीन की बात, जी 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 बिल्कुल सर, उस पर आप एक एक्सपर्ट राय दीजिए हमारे HOIs को कि हाउ टू मेंटेन हेल्थ एंड हाइजीन विद इन द स्कूलिंग, स्पेशली इन द पब्लिक स्कूल अक्रॉस J&K। एब्सोल्युटली, तो पहले हम फिर एक बार आपने एक इम्पॉर्टेंट चीज़ को छेड़ दिया कि निपुण भारत का जो सेंट्रल फोकस है वो तीन गोल्स को ही डेवलप करना है, और नंबर वन है हेल्थ एंड वेलबींग ऑफ द चिल्ड्रन, नंबर टू है कि उनको इफेक्टिव कम्युनिकेटर बनाना है, और नंबर थ्री है कि उनको इन्वॉल्व लर्नर्स बनाना है। तो सबसे पहले हमें ये चीज़ याद रखनी है, कुछ मैंने देखा कि एक मिसनोमर चला गया है कि ये अलग अलग गोल्स हैं और अलग अलग इनको अचीव कराना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। टीचर्स को चाहिए, HOIs को चाहिए कि तीनों गोल्स के रिलेटेड कॉम्पिटेंसीज को सेलेक्ट किया जाए, तीनों गोल्स के रिलेटेड लर्निंग आउटकम्स को लिया जाए और मिक्स करके जो उनका क्लासरूम पेडागॉजी बनेगी उसमें बाज़ाबता कुछ पार्ट हेल्थ एंड वेलबींग का होना चाहिए कि कैसे इस एक्टिविटी से बच्चों के हेल्थ एंड वेलबींग का ख्याल रखा जाए, कैसे उनका होलिस्टिक फिजिकल डेवलपमेंट हो, कैसे उनका ग्रॉस जो मोटर स्किल्स हों उनको इम्प्रूव किया जाए, या फाइन मोटर स्किल्स उनको वो कैसे इम्प्रूव किया जाए, उसके लिए एक्टिविटीज़ डिवाइस करनी है। तो उसके साथ साथ जैसे मैंने बोला कि इफ़ेक्टिव कम्युनिकेटर, तो एक और मिसअंडरस्टैंडिंग चली जाती है कि इफ़ेक्टिव कम्युनिकेटर मीन्स शायद कि हमें किसी फॉरेन लैंग्वेज में बच्चों को इफ़ेक्टिव कम्युनिकेटर बनाना है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। टीचर्स को मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि जो लैंग्वेज बच्चे घर से लेकर आते हैं उस लैंग्वेज को ओवर करना है, बच्चों को उसी में इंफॉर्मेड डिसीजंस बनाने के लिए अलाउ करना है, बच्चों को उसी में क्रिटिकल थिंकर्स बनाना है, बच्चों को उसी में इनोवेटिव
लर्नर्स बनाना है, और उसके साथ साथ जब मैंने इन्वॉल्व लर्निंग की बात की, जो लास्ट वाला गोल है, इन्वॉल्व लर्निंग की भी यही मीनिंग है कि वो कोलेब्रेशन के साथ क्लासरूम में एक दूसरे के साथ शेयर करके काम करें, मिलजुल कर उनको ग्रुप्स में, पीयर्स में रह कर उनको उनसे काम लिया जाए और उनकी होलिस्टिक डेवलपमेंट ली जाए। मैं ऐड करना चाहूँगा यहाँ कि यहाँ इसके साथ साथ इसके टारगेट्स की बात सर मैं उस पर बाद आ जाऊंगा। श्योर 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 श्योर। मोर इम्पोर्टेंटली जो हमारी 21st सेंचुरी के जो स्किल्स हैं, जी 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 जी, क्योंकि हमें बच्चों को तैयार करना है फ्यूचर चैलेंजेस, फ्यूचर प्रॉब्लम्स के, जी बिल्कुल, ट्रेन देम फॉर मेटावर्स वर्ल्ड। तो उसमें सर जो लक्ष्य की बात करें, व्हाट आर द स्पेसिफिक टारगेट्स कैप्ट बाय द सार्थक, कैप्ट बाय द निपुण, जो डॉक्यूमेंट हमारे सामने है, देयर द टारगेट्स कि हमारे बच्चे किस कौन कौन से टारगेट्स दे शुड अचीव बाय द एज ऑफ 7-8। ये फिर वही बात सर कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है हमारे टीचर्स के लिए। मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप जो जब आप इन प्लस थ्रू से लेकर प्लस 8 तक के क्लासेस में जाओगे डियर टीचर्स, तो सर मैं आपसे भी ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आपके थ्रू भी बार बार वी आर रियली थैंकफुल टू यू कि आप इन चीज़ों की पब्लिसिटी और टीचर्स तक ले जाते हो। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ें। मैं चाहूंगा कि टेक्स्ट बुक इज नॉट द अल्टीमेट थिंग, दैट्स अ टीचर गाइड। एब्सोल्युटली टीचर को अपनी जो टेक्स्ट बुक क्लास में है अपने लिए उसको गाइड ले लिए। हाँ, सुबह अगर टीचर को कोई चीज देखना है तो उसको सिर्फ लर्निंग आउटकम देखना है, अपने लर्निंग आउटकम के डॉक्यूमेंट्स। जब लर्निंग आउटकम उसने सेलेक्ट किया, फिर वो खुद जिस तरह चाहे, जो उसको अपने लिए कंफर्टेबल लगे, तो वो मेथडोलॉजी लेकर वो क्लासरूम में जाए और वहां पे उस लर्निंग आउटकम को अचीव करे। तो रही बात अगर हम चले जो टारगेट्स है, टारगेट्स को मैं मकसदन आपके सामने ये बोलना चाहूंगा और कंक्लूड करना चाहूंगा कि अगर बाल वाटिका, जो मैंने बोला था कि क्लास फर्स्ट से पहले का एक क्लास है, या क्लास फर्स्ट ही मान लीजिए आप सेकेंड और थर्ड से पहले, बाल वाटिका यानी अगर आप प्री स्कूल जो है, प्री स्कूल 1, प्री स्कूल 2, प्री स्कूल 3 जो है वो बाल वाटिका है। बाल वाटिका में हमने बाज़ाब्ता एक मॉड्यूल बुक जो एनसीईआरटी से आई है, विद्या प्रवेश, तो वहाँ पे आप विद्या प्रवेश वो इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, वो टीचर्स को हम दे सकते हैं और वो शेयर हो सकती है, इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके पास आएगी। तो उसमें क्या है कि बाल वाटिका स्टेज में 3 वर्ड्स हमारे बच्चों को, दे शुड बी एबल टू रीड 3 वर्ड्स, और अगर नंबर्स की बात करें तो बाल वाटिका स्टेज में हमारे बच्चे अप टू नंबर 9 उनको बाज़ार तक रिकॉग्नाइज करने आने चाहिए और उनको वो लिख पाने चाहिए। और अगर हम FLN 1 पे चलते हैं तो FLN 1 में 4 से 5 तक के जो सेंटेंसेस है वो अन जो उनका जो बू टेक्स्ट बुक है उससे आउट ऑफ दैट टेक्स्ट बुक जो है तो आने चाहिए। हाँ बिल्कुल, वो उनका कॉन्टेक्स्ट नहीं होना चाहिए, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट वो किसी भी सिचुएशन में अगर आपको कोई भी कागज देंगे तो 3-4 सेंटेंसेस दे शुड बी एबल टू रीड, और उसके साथ साथ वो प्लस और माइनस, यानी कि ये दो ऑपरेशंस क्लास फर्स्ट में बच्चे करने चाहिए फ्रॉम 10 to 99 जो डिजिट नंबर्स है, तो उन पे वो ये नंबर्स उनको आने चाहिए। इफ यू कम टू नाउ FLN 2 तो वहां पे आपको क्या करना है, 7 to 8 ईयर्स के ये बच्चे हमारे होते हैं, 45 to 60 वर्ड्स उनको पढ़ने आने चाहिए विद फ्लुएंसी एंड अंडरस्टैंडिंग, और उसके साथ साथ अननोन टेक्स्ट ये होना चाहिए, और 100 to 999 तक के जो नंबर्स हैं उन पे प्लस और माइनस के ऑपरेशंस जो हैं उनमें आने चाहिए। तो इफ यू गो टू FLN 3 तो रीडिंग विद कॉम्प्रहेंशन वहां पे आना चाहिए, 60 वर्ड्स पर मिनट बचे वहां पे पढ़ने चाहिए, और उसके साथ साथ 1000 to 999 वर्ड्स जो हैं उन पे वो प्लस माइनस मल्टीप्लीकेशन और ये जो है डिवीजन का कॉन्सेप्ट उनको आना चाहिए। तो ये है टारगेट्स, ये अचीव करने हैं बाय द ईयर 2026-27। थैंक यू सर, ये थे टारगेट्स। सर यू हैव गिवन अस द टारगेट्स, बट द मोर इंपॉर्टेंटली शुड बी थैंकफुल टू यू एज अ स्कूल लीडरशिप एकेडमी, यू हैव हेल्प्ड आवर हेड्स ऑफ इंस्टीट्यूशंस, बट मोर इंपॉर्टेंटली सर हैव टॉक्ड अबाउट द पेडागॉजिकल प्रैक्टिसेस, स्पेशली इनोवेटिव पेडागॉजीज, इनोवेटिव प्रैक्टिसेस, वी एक्सेप्ट दैट, बट एट द सेम टाइम the pedagogy should be culturally sensitive. We request all the heads of institutions that you create a pedagogy accepted that should be linked with the learning outcome document. But we humbly request all the HOIs that scrutinize those innovative pedagogies, then and only upload them on the different YouTube platforms.
different YouTube platforms, and more importantly, talk to the experts, because they have contributed a lot. Especially they have created a teacher manual for FLNs, right, and context specific manuals. They will definitely guide you in that. So with this, we thank you all.